गुड मॉर्निंग एवरीवन. वी स्टडीड अबाउट फर्स्ट ऑफ ऑल प्रमोशन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू आइडेंटिफाई अ बिजनेस अपॉर्चुनिटी. देन वी नीड टू कंडक्ट वेरियस फिजिबिलिटी स्टडीज. देन वी नीड टू गेट दी नेम अप्रूव्ड एंड देन वी नीड टू प्रिपेयर वेरियस इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द कंपनी. एंड दीज डॉक्यूमेंट्स आर प्रिपेयर्ड बाय द प्रमोटर्स हेल्प. After the preparation of various documents, we need to submit those documents for the incorporation of the company. And when we get certificate of incorporation, what is the effect of that certificate? Certificate of incorporation is the birth certificate. A company is legally born on the date printed on the certificate of incorporation. It becomes a legal entity with perpetual succession. What is the meaning of the word perpetual succession? Any member may come, any member may go, but the company will go on forever. It becomes entitled to enter into valid contract. Ab company valid contracts kar sakti hai. The certificate of incorporation is a conclusive evidence of the regularity of the incorporation of company. Imagine what would happen to an unsuspecting party which the company enters into a contract if it is later found that the incorporation was improper and hence invalid. That means if you enter into a contract with a company and later on you found that this company is invalid, iska registration hua hi nahi, incorporation hua hi nahi. Therefore the legal situation is that once a certificate of incorporation has been issued, the company has become a legal business entity irrespective of any flaw in its registration. यानी कि अगर कोई mistake, flaw means mistake भी होती है registration में, तो भी वो company legally form हो चुकी है. The certificate is thus conclusive evidence of the legal existence of the company. That means you can file a case against a company in if that company make any illegal contract with you. Some interesting examples showing the impact of conclusiveness of certificate of incorporation are as under. What are those impact? Document for registration were filed on 6th January. Certificate of incorporation was issued on 8th January. But the date mentioned was 6th January. It was decided that the company was in existence and the contract signed on 6th January were considered valid. क्योंकि जो उसके ऊपर डेट है बेटा वो 6 जनवरी है, तो जो भी कॉन्ट्रैक्ट 6 जनवरी को साइन हुआ है वो वैलिड होगा. अ पर्सन फोर्स द सिग्नेचर ऑफ अदर्स ऑन द मेमोरेंडम द इनकॉर्पोरेशन वॉज स्टिल कंसिडर्ड वैलिड. अगर आपने किसी से ज़बरदस्ती सिग्नेचर्स करा लिए मेमोरेंडम पे लेकिन आपको इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट मिल गया तो वो भी वैलिड होगा, राइट. नेक्स्ट इज दस वट एवर बी द डेफिशियंसी इन द फॉर्मैलिटीज, द सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन वंस इश्यूड इज अ कंक्लूसिव एविडेंस ऑफ द एग्जिस्टेंस ऑफ द कंपनी. इवन व्हेन अ कंपनी गेट्स रजिस्टर्ड विथ इलीगल ऑब्जेक्ट, यानी कि जो उस कंपनी का काम है वो इलीगल काम कर रही है, द बर्थ ऑफ द कंपनी कैन नॉट बी क्वेश्चन. द ओनली रेमेडी अवेलेबल इज टू वाइंड इट अप. आपको जो अगर कोई इलीगल ऑब्जेक्ट के साथ कंपनी फॉर्म हो गई है तो कोर्ट ऑर्डर करेगा तभी वो कंपनी वाइंड अप होगी. बिकॉज द सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इज सो क्रूशियल, द रजिस्ट्रार हैज़ टू गो वेरी केयरफुली. बहुत क्रूशियल है बेटा, एक बार दे दिया तो कंपनी फॉर्म हो गई. दैट इज़ वाई रजिस्ट्रार हैज़ टू गो वेरी केयरफुली बिफोर इशूइंग इट. ऑन द इशू ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन प्राइवेट कंपनी कैन इमीजिएटली कमेंस इट्स business. So what are the two stages which a private company needs to cross to form it? First, promotion. Second, incorporation. And you can form a private company. It can raise necessary funds from friends, relatives or through private arrangement and proceed to start the business. Right? So after incorporation, a private company can be formed. Next topic is what is the difference between memorandum of association and article of association?
why it is formed. Memorandum of association defines the object for which the company is formed. बेटा इसको लर्न भी करना, लर्न करके नोट डाउन करोगे कॉपी में, आपका काम इजी भी हो जाएगा और आपको अच्छा भी लगेगा. मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन डिफाइंस द ऑब्जेक्ट्स फॉर विच द कंपनी इज फॉर्म्ड. आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन आर रूल्स ऑफ इंटरनल मैनेजमेंट ऑफ द कंपनी. ये पॉइंट मैं आप लोगों को पहले ही क्लियर कर चुकी हूँ बेटा. तो मेमोरेंडम तो बताता है मेरे क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन बताएगा मैं ये ऑब्जेक्टिव कैसे अचीव करूँगी. दे इंडिकेट हाउ द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द कंपनी आर टू बी अचीव्ड. माई ऑब्जेक्टिव इज टू टीच बिजनेस स्टडीज एंड अकाउंटेंसी टू यू पीपल. दिस इज शुड बी रिटन इन द मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन. आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन कैसे पढ़ाऊंगी मैं, क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं, दैट इज रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ इंटरनल मैनेजमेंट. पोजिशन, दिस इज द मेन डॉक्यूमेंट राइट एंड इज सबॉर्डिनेट टू कंपनीज एक्ट. कंपनीज एक्ट में बनता है मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट. एंड दिस इज अ सब्सिडरी डॉक्यूमेंट. मेमोरेंडम के बाद बनता है तो उसका सब्सिडरी है टू बोथ मेमोरेंडम एंड कंपनीज एक्ट राइट. रिलेशनशिप, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन डिफाइंस द रिलेशनशिप ऑफ कंपनी विद द आउटसाइडर्स एंड आर्टिकल डिफाइंस द रिलेशनशिप ऑफ मेंबर्स एंड द कंपनी. इंटरनल रूल्स बता रहे हैं तो इंटरनली रिलेशनशिप है. वैलिडिटी, एक्ट बियॉन्ड मेमोरेंडम आर इनवैलिड. अगर आप मेमोरेंडम में कोई एक्ट, कोई नहीं लिखा हुआ ऑब्जेक्टिव और वो आप कर रहे हो तो वो इनवैलिड है एंड कैन नॉट बी रेटिफाइड इवन बाय अ यूनानिमस वोट ऑफ द मेंबर्स. आपको मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर्स वोट कर दें तो भी वो इनवैलिड रहेगा, वो रेटिफाई नहीं हो सकता, ठीक नहीं हो सकता. एक्ट्स विच आर बियॉन्ड आर्टिकल कैन बी रेटिफाइड बाय द मेंबर्स. लेकिन अगर आर्टिकल में कोई बात ऐसी है जो नहीं लिखी हुई है तो यूनानिमस वोट से वो कर सकते हैं, प्रोवाइडेड दे डू नॉट वॉयलेट दी मेमोरेंडम. लेकिन मेमोरेंडम वॉयलेट नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन है, प्रोवाइडेड दे डू नॉट वॉयलेट दी मेमोरेंडम. मतलब मेमोरेंडम में अगर नहीं लिखा है तो काम वो नहीं हो सकता. नेसेसिटी, एवरी कंपनी हैज़ टू फाइल अ मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन. हर एक कंपनी को अपना पर्सनल मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बनाना कंपल्सरी है. हर एक कंपनी को अपने ऑब्जेक्टिव्स बताने कंपल्सरी हैं. बट इट इज़ नॉट कंपल्सरी फॉर अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी टू फाइल अ आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन. ये पॉइंट हमने पहले भी पढ़ा था. इट मे अडॉप्ट टेबल एफ ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013. सो माई डियर स्टूडेंट्स, टूडे यू विल रिवाइज अबाउट दैट वॉट इज द इफेक्ट ऑफ इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट एंड देन यू नीड टू लर्न द डिफरेंस. यू नीड टू लर्न एंड राइट इट. लर्न करके लिखना बेटा difference between memorandum of association and article of association. Thank you so much. Bye bye.